हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे इस टेक चैनल राम टेक्निकल ज्ञान में। तो आइए दोस्तों, आज का वीडियो हम लोग शुरू करते हैं। आज का टॉपिक है एक एप्लीकेशन के बारे में। जैसा कि आप लोग जानते हैं, आजकल कॉमेडी वीडियोस बहुत चल रहे हैं, लेकिन कॉमेडी वीडियोस बनाने का सबका मन कर रहा है। कॉमेडी वीडियोस तो बना लेंगे आप, लेकिन उसका साउंड इफेक्ट्स कहाँ से लाएंगे, यही टॉपिक है हमारा। मैं एक एप्लीकेशन के बारे में बताऊँगा जो आपको फ्री में साउंड इफेक्ट्स देंगे बिना किसी कॉपीराइट के। उस पर कोई कॉपीराइट क्लेम नहीं आएगा, ना ही स्ट्राइक आएगा। तो आइए दोस्तों, ना देरी करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको आपके फ़ोन के प्ले स्टोर में जाना होगा। प्ले स्टोर ओपन किया, प्ले स्टोर ओपन करके सर्च बार में जाइए। सर्च बार में देखिए, लिखना होगा आपको फनी कॉमेडी साउंड, सॉरी गाइस, इफेक्ट। ये देखिए, फनी कॉमेडी साउंड इफेक्ट आ गया। अब इसके जो थर्ड वाला ऑप्शन है, नाइजीरिया कॉमेडी साउंड इफेक्ट, आपको इस पर क्लिक करना है। ये देखिए आ गया। आपको इंस्टॉल कर लेना। मेरा पहले से इंस्टॉल किया हुआ है, इसलिए ओपन दिखा रहा है। तो मैं इसको ओपन कर लेता हूँ यहाँ से। आ गया, देखिए अब बहुत सारे फनी साउंड है। मैं एक प्ले करके दिखा देता हूँ आपको, रिवाइंड का। ये देखिए, और भी है सडन सस्पेंस। ये देखिए और भी है स्लैपिंग का, फास्ट रिवाइंड। तो देखिए दोस्तों, बहुत सारे हैं, और आपको जो जो चाहिए आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री में, बिना कॉपीराइट के। अब देखिए डाउनलोड कैसे करना है। यहाँ पर जो लाल बटन है राइट साइड में दिख रहा है, आप उसको देखिए, लाफिंग का जैसे मैं सुनता हूँ वह अब मुझे अच्छा लगा। अब मैं इसे डाउनलोड करूँगा। इस डाउनलोड बटन को टच करते ही डाउनलोड सक्सेसफुल। तो ये थी आज की बहुत छोटी सी एप्लीकेशन। आप इसे डाउनलोड करिए और अपने वीडियो में इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि बिना इसके इस फनी इफेक्ट्स के वीडियो आपका बहुत अधूरा सा लगेगा। तो ये दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट्स करते जाना, और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर देना, क्योंकि अगर मैं इसी तरह का जो न्यू वीडियो डालता रहूँगा तो आपको बेल आइकन प्रेस होगा, तभी आपके नोटिफिकेशन पहले पहुँचेगी, और बेल आइकन प्रेस नहीं होगा तो नोटिफिकेशन नहीं जाएगी। थैंक यू।